Hello everyone, this class is presented to you by Didymi IAS. In this class, we will be covering Chapter 4 of Class 11 NCERT Indian Constitution at Work. So first of all, let's have a look at the index of this book. And in total, there are 10 chapters and today we will be covering Chapter 4, Executive. So after reading this chapter, you will be able to make a distinction between the parliamentary and the presidential executive, understand the constitutional position of the President of India, know the composition and functioning of the Council of Ministers and the importance of the Prime Minister, and understand the importance and functioning of the administrative machinery. So basically in this chapter, we will try to understand what is the meaning of executive, who comprises of the executive, what is the position of the Prime Minister, the President, their discretionary powers. So all these topics will be covered in this chapter. So first of all, Constitution empowers three arms of the government. So what I'm trying to say here is that there are three arms of the government, or there are three organs. These three organs are legislature, executive and judiciary. So legislature जो है उसका काम है laws बनाना. इंडिया में जो भी laws बनते हैं वो कौन बनाता है? Legislature. Legislature को हम parliament भी बोलते हैं. So legislature और parliament, its function is to frame laws. अब वो laws जो बन जाएंगे उनकी implementation work कौन देखेगा? वो देखेगा द सेकेंड ऑर्गन विच इज़ द एग्जीक्यूटिव. सो ऑल द इम्प्लीमेंटेशन वर्क, जो भी लॉज लेजिस्लेचर ने बनाए हैं उनको इम्प्लीमेंट कैसे करना है, दैट वर्क इज़ डन बाय द एग्जीक्यूटिव. नाउ द थर्ड ऑर्गन इज़ जुडिशरी. अब जो भी लॉज लेजिस्लेचर ने बनाए हैं, वेदर दोज लॉज दे आर फेयर और नॉट, दे आर रीजनेबल और नॉट, तो वो सब चीज़ें कौन देखेगा? जुडिशरी. सो दीज आर द थ्री ऑर्गन्स एंड इन दिस चैप्टर वी विल बी कवरिंग द सेकेंड ऑर्गन विच इज़ द एग्जीक्यूटिव. सो वॉट इज़ एन एग्जीक्यूटिव? द वर्ड एग्जीक्यूटिव मीन्स अ बॉडी ऑफ पर्सन्स दैट लुक्स आफ्टर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस इन एक्चुअल प्रैक्टिस. तो लॉज तो लेजिस्लेचर बना देगा, उनको इम्प्लीमेंट कैसे करना है, ऑल दैट विल बी टेकन केयर ऑफ बाय द एग्जीक्यूटिव. Similarly, the organ of government that primarily looks after the function of implementation and administration is called the executive. Now let's understand this with the help of an example. Suppose legislature ने एक law बनाया कि सबको road की left side पे चलना है. ये law किसने बनाया? Legislature ने या फिर parliament ने. अब देखेगा कौन कि कहीं लोग इसको follow कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. What about those people who are not walking or driving on their left side? तो वो सब चीज़ें उसकी जो implementation है, that is taken care of by the executive. So this is the image showing all the organs. Legislature makes the laws, executive implements the law, and judiciary interprets law. So the executive branch is not just about presidents, prime minister and ministers. तो ये जो executive है इसके अंदर कौन कौन आता है? जो तो है legislature, that comprises of two houses. There is Lok Sabha and there is Rajya Sabha. That we will cover in the next chapter. But in this chapter we are talking about executive. तो who comprises of the executive? So the executive consists of the president, the vice president, the prime minister and the council of ministers. All these they comprise of the executive. And all these they are collectively called the political executive. All these political members, the president, the ministers, they are combinedly called the political executive. Now besides these political executive, the civil servants, they also comprise of the executive. The exam that you are preparing for IAS, so jo bureaucrats hote hain, they are also a part of the executive, aur unko hum kya kehte hain? Permanent executive. So there are two things to remember here: political executive, permanent executive.
जो तो प्राइम मिनिस्टर, मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, दे कम अंडर पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव एंड सिविल सर्वेंट्स दे कम अंडर परमानेंट एग्जीक्यूटिव. सो दिस इज़ द डिफरेंस एंड काइंडली रिमेंबर दिस, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव एंड परमानेंट एग्जीक्यूटिव. नेक्स्ट इज डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्जीक्यूटिव. नाउ देर आर टू मेन टाइप्स ऑफ एग्जीक्यूटिव, देर इज प्रेजिडेंशियल सिस्टम एंड देर इज पार्लियामेंट्री सिस्टम. First, we will be talking about presidential system. Now, as the name suggests, presidential. So, in this system, all that we will, the one person who is the most important is the president. इसीलिए presidential system. तो इस system के अंडर जो president होता है, he is very, very powerful. इतना powerful that he is the head of the state as well as the head of the government. अब what is head of the state? What is head of the government? तो जो head of the state होता है उसके पास कुछ भी real power नहीं होती. उसके पास बस नाम नाम की power होती है. बस functions attend करना, बस नाम नाम की. कुछ अपनी मर्जी से कोई power exercise नहीं कर सकते. बस नाम नाम की चीज़ें होती है. सिर्फ नाम नाम का है वो पोजिशन. सो दैट इज़ हेड ऑफ़ द स्टेट. वेयर इज़ हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट? हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट वो होता है जिसके पास रियल पावर होती है, हु एक्सरसाइजेज रियल इन्फ्लुएंस. सो दैट इज़ हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट. सो इन द प्रेजिडेंशियल सिस्टम, जो तो हेड ऑफ़ द स्टेट है, मतलब जो नाम नाम के काम है, एज वेल एज हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जो कि रियल पावर एक्सरसाइज करना है, both these they are handled by the president. He is the head of the state as well as he is the head of the government. So the president is very powerful under this system. And aisa jo system hai ye kahan kaun kaun si countries follow karti hain? United States, wahan pe president hote hain. Jaise currently there is Donald Trump, so he is the president and he is very very powerful. So United States, Brazil and most nations in Latin America, these countries they follow the presidential system. नाउ पेज नंबर 81, दिस बुक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, इसका जो पेज नंबर 81 है उसमें और ज़्यादा डिटेल में मैंशन है अबाउट दिस प्रेजिडेंशियल सिस्टम एंड द पार्लियामेंट्री सिस्टम. सो जस्ट रेफर टू दैट पेज. सो दिस इज़ द इमेज शोइंग द डिफरेंस बिटवीन द पार्लियामेंट्री एंड द प्रेजिडेंशियल सिस्टम. बट इसके जो बाकी पॉइंट्स हैं दैट इन द प्रेजिडेंशियल सिस्टम ही इज़ नॉट रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर. All that you won't be able to understand now since we have not covered the chapter on legislature. So for the time being, just understand जो head of the state or head of the government वाले points हैं. बाकी जो points हैं that there is separation of powers, he is not responsible to the legislature or parliamentary system में he is responsible, वो सारा जो है that we will cover in the next chapter which will be on legislature. Next is the parliamentary system. तो इसमें क्या होता है? इन दिस सिस्टम जो तो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट है, जिसके पास रियल पावर है, वो किसके पास होती है? प्राइम मिनिस्टर के पास, ठीक है. और जो हेड ऑफ़ द स्टेट होता है दैट कैन ईदर बी अ मोनार्क, किंग और क्वीन, और अ प्रेसिडेंट. सो इंडिया में हेड ऑफ़ द स्टेट कौन है? वी हैव अ प्रेजिडेंट, रामनाथ कोविंद जी. वेयर इज हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट इज प्राइम मिनिस्टर, मिस्टर नरेंद्र मोदी. सो ऐसा सिस्टम है इन इंडिया. वेयर इज इफ़ वी टॉक अबाउट इंग्लैंड, प्राइम मिनिस्टर इज़ द हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट देयर एंड जो हेड ऑफ़ द स्टेट है वो वहाँ पे मोनार्क है, वहाँ पे किंग क्वीन वाला सिस्टम है. सो अंडर पार्लियामेंट्री सिस्टम हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट इज़ द प्राइम मिनिस्टर, वेयर इज़ द हेड ऑफ़ द स्टेट कैन ईदर बी अ मोनार्क और अ प्रेजिडेंट. So most parliamentary systems have a president or a monarch who is the nominal head of state. In such a system, the role of president or monarch is primarily ceremonial, क्योंकि वो head of the state है, कोई real power या real influence उनके पास नहीं है. Whereas the president, prime minister along with the cabinet wields effective power, जो real power है वो prime minister के पास है along with his cabinet ministers. Now what are these cabinet ministers? This also we will cover in the next chapter which is on legislation. Sorry, that we will be covering in this chapter only. So that is coming up. So the real influence is exercised by the prime minister. So countries with this system include Germany, Italy, Japan, UK as well as Portugal.
Now, there is one another type of system also, and that is the semi-presidential system. The difference between parliamentary system and the semi-presidential system is that in this system, the president, unlike in the parliamentary system, has some significant powers. In the parliamentary system, we read that no, he has just ceremonial functions, sirf naam naam ke functions hai. Whereas in the semi-presidential system, the president, he possesses some significant day-to-day powers. So the countries which function according to this system are France, Russia and Sri Lanka. So now we will be coming on to parliamentary form of government in India. So India mein hamare, we have a parliamentary form of government. We have a prime minister who is the head of the government, and we have a president who is the head of the state. Now this system, this parliamentary system, we follow it at the national level as well as the state level. Jaise head of the government central level pe kaun hai? Prime minister. In the same way, state level pe jo head of the government hai, wo hai chief minister. Head of the state central level pe president hai, aur state level pe kaun hai head of the state? The governor. So this is the system we exercise in India. We have a parliamentary executive both at the national level, at the central level, and as well as at the state level. So this is the image showing all the presidents of India. Now the Constitution of India vests the executive power of union formally in the president. अब ये जो हमारा constitution है, उन्होंने जो सारी powers हैं, वो formally, सिर्फ formally, reality में तो वो prime minister के पास हैं, but नाम किसका है? President का. तो formally हर जगह constitution में नाम आएगा president, that this will be done by the president, this will be done by the president, but in reality it is done by the President on the advice of the Prime Minister and his Council of Ministers. So, naam hamesha President ka hi aayega, but actual mein President waise hi karega jaise unko Prime Minister bolenge. So, formally jo power hai, naam kiska hai? President ka, but reality mein kaun kar raha hai wo kaam? The Prime Minister and his Council of Ministers. Now the president, he is elected for a period of 5 years. President ki jo term hoti hai, that is of 5 years, and unke direct elections nahi hote. That means he is elected indirectly. Ab direct elections hone ka matlab hota hai that people are electing, but हम तो प्रेसिडेंट को इलेक्ट नहीं करते. सो दैट मीन्स उनके इलेक्शंस इनडायरेक्ट होते हैं. तो अगर हम इलेक्ट नहीं करते तो हु इलेक्ट्स द प्रेसिडेंट? तो ही इज़ इलेक्टेड बाय द एमएलएज, जो कि स्टेट में लेजिस्लेचर होता है, जिसको हम लेजिस्लेटिव असेंबलीज बोलते हैं. उनके जो मेंबर्स होते हैं एमएलएज, एज वेल एज द एमपीज, जो कि हमारा पार्लियामेंट है, उसके जो मेंबर्स हैं, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, दे इलेक्ट द प्रेसिडेंट. अब इसमें ये है कि सिर्फ इलेक्टेड, प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट ऑन द वर्ड इलेक्टेड. अब होता ये है कि जो लेजिस्लेचर में कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स भी होते हैं, सो दोज नॉमिनेटेड मेंबर्स, दैट ऑल्सो वी विल स्टडी इन द चैप्टर ऑन लेजिस्लेचर. बट कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं जिनको हम इलेक्ट नहीं करते, वो बस नॉमिनेट होते हैं. जैसे कि करंटली सचिन तेंदुलकर, ही इज़ अ नॉमिनेटेड मेंबर इन द राज्यसभा. तो वो जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, दे डू नॉट पार्टिसिपेट इन द इलेक्शंस ऑफ द प्रेसिडेंट. सिर्फ जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं, इलेक्टेड एमएलएज हैं स्टेट्स के, और जो इलेक्टेड एमपीज हैं, वो पार्टिसिपेट करते हैं प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में. और जो मेथड है जिसके अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होते हैं, दैट इज़ द प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन विद सिंगल ट्रांसफरेबल वोट. नाउ सिंस दिस क्लास इज़ जस्ट फॉर बिगिनर्स, तो वी आर जस्ट कवरिंग द बेसिक्स. दिस मेथड ऑल्सो इट कैन बी स्टडीड इन डिटेल, एंड दैट वी विल कवर इन द अपकमिंग क्लासेज. नाउ प्रेसिडेंट इलेक्ट हमने देख लिया कि कौन इलेक्ट करता है. नाउ व्हाट इज़ द प्रोसेस ऑफ रिमूवल? सो द प्रेसिडेंट कैन बी रिमूव्ड थ्रू अ प्रोसेस विच इज़ कॉल्ड इम्पीचमेंट. प्रेसिडेंट के रिमूवल को प्रोसेस को हम कहते हैं इम्पीचमेंट. इम्पीचमेंट का प्रोसेस फॉलो होता है एंड देन द प्रेसिडेंट इज रिमूव्ड. सो बेसिकली जो इम्पीचमेंट है वो एक क्वासाई जुडिशियल प्रोसेस होता है, क्योंकि इसमें होता ये है दैट एनी हाउस, ईदर द लोकसभा और द राज्यसभा, वो इनिशिएट कर सकते हैं
the charges for removal of the president, either the Lok Sabha or the Rajya Sabha. Now, whichever house is initiating those charges, that house should have the support of its 1/4 members. Now, suppose Rajya Sabha is initiating the charges, तो Rajya Sabha के 1/4 members की support होनी चाहिए उन charges के साथ. 1/4 members बोल रहे होने चाहिए that yes, the president should be removed. तो 1/4 members का support चाहिए for initiating charges against the president and 14 days का notice जो है वो president को दिया जाता है that these charges are being initiated against you. So 14 days का नोटिस दिया जाता है. अब जो हाउस जिसने इनिशिएट किया है पहले वहाँ पे पास होता है दैट चार्जेस दे आर पास्ड इन दैट हाउस विद स्पेशल मेजॉरिटी एंड देन इट इज़ प्रेजेंटेड बिफोर द अदर हाउस. अब ये जो दूसरा हाउस है द प्रेजिडेंट ही कैन टेल अबाउट ऑल दैट इज़ बींग यू नो ऑल द चार्जेस दैट आर फ्रेम्ड अगेंस्ट हिम. सो बेसिकली द प्रेजिडेंट ही कैन प्रेजेंट हिमसेल्फ बिफोर द अदर हाउस. सो बेसिकली द अदर हाउस इट एक्ट्स एज द इन्वेस्टिगेटिंग हाउस. इसीलिए हमने बोला ना क्वासाई जुडिशियल, तो कुछ इन्वेस्टिगेशन करता है द अदर हाउस और अगर वहाँ पे भी स्पेशल मेजॉरिटी से पास हो जाता है दैट मोशन, सो देन द प्रेजिडेंट ही स्टैंड्स इम्पीच्ड और ही स्टैंड्स रिमूव्ड. सो दिस इज़ द वे द प्रेजिडेंट इज़ इम्पीच्ड. बट ये है कि टिल टुडे नो प्रेजिडेंट हैज़ बिन इम्पीच्ड. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज़ डिस्क्रिशनरी पावर्स ऑफ द प्रेजिडेंट. अब अभी तक हमने देखा कि प्रेजिडेंट के पास सिर्फ नाम की पावर्स हैं. प्रेजिडेंट वही काम करते हैं जैसे उनको प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करेंगे. वो खुद की मर्जी से डिस्क्रिशन का मतलब होता है मर्जी. प्रेजिडेंट अपनी मर्जी से कुछ नहीं करते. बट इन रियलिटी देर आर सम पावर्स जो प्रेजिडेंट अपनी मर्जी से करते हैं. सो देर आर सम डिस्क्रिशनरी पावर्स ऑफ द प्रेजिडेंट एंड नाउ वी विल बी कवरिंग दोज डिस्क्रिशनरी पावर्स. द फर्स्ट वन इज़ राइट टू बी इन्फॉर्म्ड. तो प्रेजिडेंट हैज़ द राइट टू बी इन्फॉर्म्ड ऑफ ऑल द इम्पॉर्टेंट मैटर्स एंड डेलीब्रेशंस ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. तो कुछ भी काम जो प्रेजिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कर रहे हैं द प्रेजिडेंट ही हैज़ द राइट टू बी इन्फॉर्म्ड. दे विल हैव टू इन्फॉर्म द प्रेजिडेंट ऑन ऑल दोज मैटर्स दैट दे आर डिस्कसिंग और दैट दे आर डेलीब्रेटिंग अपॉन. नेक्स्ट इज़ द प्राइम मिनिस्टर. ही इज़ ऑब्लिगेटेड. प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटी है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू गिव ऑल द इंफॉर्मेशन टू द प्रेजिडेंट दैट द प्रेजिडेंट मे आस्क फॉर. सो ही हैज़ द responsibility. Also the president can send back the advice given by the council of ministers. तो अब जो भी advice prime minister या फिर council of ministers president को देते हैं तो the president he can send back that advice. But that can be done only once. That means अगर council of ministers या फिर prime minister ने वो same advice फिर से president को दे दी then the president will have to act according to that advice. नेक्स्ट इज़ द वीटो पावर. सो बेसिकली कोई भी लॉ अगर लेजिस्लेचर पे पास होता है तो लोकसभा और राज्यसभा में पास होने के बाद प्रेसिडेंट को अपने साइन करने पड़ते हैं ऑन दैट बिल. देन ओनली दैट बिल बिकम्स अ लॉ. सो द प्रेसिडेंट ही कैन रिफ्यूज़ टू साइन दैट बिल. सो दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ द प्रेसिडेंट. नाउ दिस इज़ कॉल्ड द वीटो पावर. वीटो का मतलब होता है बेसिकली फॉरबिड करना. प्रेसिडेंट मना कर सकते हैं कि मैं साइन नहीं करूँगा. सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ वीटो पावर्स. देर इज़ सब्सटेंटिव वीटो, एब्सोल्यूट वीटो, देर इज़ पॉकेट वीटो. तो काफ़ी तरह की वीटो पावर्स हैं. दैट ऑल्सो वी विल कवर इन डिटेल इन दी अपकमिंग क्लासेज. बट फॉर द टाइमिंग देर ये समझ लो कि कोई भी टाइम लिमिट नहीं है. दैट मीन्स अगर प्रेजिडेंट के पास कोई बिल गया है सो देर इज़ नो टाइम लिमिट कि इतने टाइम के अंदर अंदर ही विल हैव टू साइन दैट बिल. सो इसका मतलब ये है कि प्रेजिडेंट ही कैन वेन एवर ही रिसीव्स द बिल ही कैन जस्ट कीप द बिल ऑन हिज टेबल और इन हिज पॉकेट एंड लीव इट. सो दिस इज़ कॉल्ड पॉकेट वीटो. क्योंकि कोई टाइम तो है ही नहीं ना कि इतने टाइम के अंदर अंदर उनको ये साइन करना है. सो दिस इज़ द पॉकेट वीटो. ही कैन जस्ट कीप द बिल इन हिज पॉकेट एंड
ओके नो साइन, सो दैट इज पॉकेट वीटो। कुछ और वीटोज होती हैं जैसे कि प्रेसिडेंट वो बिल वापस भेज सकते हैं रिकंसिडरेशन के लिए, बट अगेन अगर वो बिल वापस भेज दिया जाता है देन द प्रेसिडेंट विल हैव टू साइन। सो दीज आर द डिफरेंट काइंड ऑफ वीटो पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट। नेक्स्ट इज अबाउट द वाइस प्रेजिडेंट। सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द प्रेजिडेंट, हाउ ही इज इलेक्टेड एंड हाउ ही कैन बी रिमूव्ड एंड सम ऑफ हिज डिस्क्रिशनरी पार्ट्स। अब दूसरे जो एग्जीक्यूटिव के अंडर मेंबर आते हैं, ही इज़ द वाइस प्रेजिडेंट। नाउ ही इज़ ऑल्सो इलेक्टेड फॉर अ टर्म ऑफ 5 years, और इनका जो इलेक्टोरल कॉलेज है, जो लोग इनको इलेक्ट करते हैं, ही इज़ ऑल्सो इलेक्टेड इनडायरेक्टली सेम इन द सेम वे एज द प्रेजिडेंट। बट ओनली डिफरेंस इज़ दैट जो MLAs हैं, मेम्बर्स ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर, दे डू नॉट पार्टिसिपेट इन द इलेक्टोरल कॉलेज ऑफ द वाइस प्रेजिडेंट। सिर्फ MPs पार्टिसिपेट करते हैं, बट इसमें नॉमिनेटेड एज वेल एज इलेक्टेड MPs पार्टिसिपेट करते हैं इन द इलेक्शंस ऑफ द वाइस प्रेजिडेंट। बट अब ये जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, वो जो हमारा सेकंड हाउस है लेजिस्लेचर का, राज्यसभा, उनके चेयरमैन होते हैं। वाइस प्रेसिडेंट इज़ द चेयरमैन ऑफ द राज्यसभा। अब इनका जो रिमूवल है प्रेसिडेंट के केस में, वी सेड इट कैन बी इनिशिएटेड इन ईदर हाउस, इन ईदर द लोकसभा और द राज्यसभा। वेयर एज वाइस प्रेसिडेंट के केस में उनका जो रिमूवल है, इट कैन बी इनिशिएटेड ओनली इन द राज्यसभा, एंड जो मेजॉरिटी रिक्वायर्ड है दैट इज सेम एज द प्रेसिडेंट। नाउ ही इज़ द चेयरमैन ऑफ द राज्यसभा। तो ये इनका मेन फंक्शन है, जो राज्यसभा है उनके चेयरमैन है वाइस प्रेसिडेंट। उसके अलावा इन केस द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट इट गेट्स वेकेटेड ड्यू टू रीज़न ऑफ डेथ, रेजिग्नेशन, रिमूवल बाय इम्पीचमेंट और एनी अदर रीज़न। सो इन केस द चेयर और द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट इट गेट्स वेकेटेड, देन दैट ऑफिस इट इज़ टेकन ओवर बाय द वाइस प्रेसिडेंट, बट सिर्फ उतने टाइम के लिए जब तक न्यू प्रेसिडेंट इज नॉट इलेक्टेड। सो दीज आर द मेन फंक्शंस। एक तो वो राज्यसभा के चेयरमैन हैं, उसके अलावा अगर प्रेसिडेंट की ऑफिस ड्यू टू एनी रीज़न खाली हो जाता है, देन द वाइस प्रेसिडेंट विल टेक दैट ऑफिस, बट ओनली टिल द टाइम बींग द न्यू प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड। सो दिस इज़ अबाउट द वाइस प्रेसिडेंट, एंड द करंट वाइस प्रेसिडेंट इज श्री एम वेंके नायडू। सो दिस वॉज अबाउट द प्रेसिडेंट एंड द वाइस प्रेसिडेंट। थैंक यू वेरी मच।